हेलो गाइस, वेलकम टू इलेक्ट्रो इन्फोटेक। आसूस वीवोबुक 15 मॉडल X512DA। इस लैपटॉप में आप हार्ड डिस्क अपग्रेड कैसे कर सकते हैं, चलिए इस वीडियो में देखते हैं। पीछे में जितने स्क्रू हैं सारे स्क्रू को हमें ओपन कर लेनी है। सारे स्क्रू ओपन करने के बाद बॉटम केस को खोल लीजिए और यहाँ पे आप देख सकते हैं। सबसे पहले तो हमें इसमें बैटरी रिमूव करनी होगी, तो चलिए बैटरी रिमूव कर लेते हैं। ये बैटरी कनेक्टर है, इसे रिमूव कर लिए। इस खाली जगह पे आप हार्ड डिस्क लगा सकते हैं, तो चलिए एक मैं डेमो लगा कर दिखाता हूँ और आप कैसे अपग्रेड कर सकते हैं अपने हार्ड डिस्क को। तो देख सकते हैं, ये मैं डेमो आपको लगा के दिखा रहा हूँ। यहाँ पे आप इस पोर्शन में आप हार्ड डिस्क लगा सकते हैं और आप SSD अपग्रेड करना चाहते हैं तो आप ये SSD है, आप ये SSD को भी आप अपग्रेड कर सकते हैं, देख सकते हैं। तो बस ये छोटी सी है, ऐसा कुछ है नहीं, आप खुद से भी ये हार्ड डिस्क लगा सकते हैं। तो मैं यही डेमो दिखाने के लिए आपको ये वीडियो बनाया था और बैटरी कनेक्टर अभी लगा लेता हूँ और मैं इसे प्रॉपर तरह से फिट कर लेता हूँ। और ये बहुत ही अच्छी लैपटॉप है, वेट भी नहीं है ज़्यादा और स्लिम भी है और लुक भी इसका बहुत ही अच्छा है। और ये जो ऑरेंज कलर है ये और भी खूबसूरत दिखते हैं। तो चलिए मैं बॉटम केस लगा लिया हूँ और सारे स्क्रू को मैं फिर से फिट कर लेता हूँ। इस लैपटॉप को आप परचेज़ करिएगा तो इसके साथ आपको हार्ड डिस्क कनेक्टर मिलेंगे जो कि बॉक्स में रहते हैं, तो आप इसे आसानी से लगा सकते हैं।